ये देखो भाई, तो क्या बना रहे हो आज? तो बनिया आपका खाने स्पेशल फार्म है। ठीक है जी, बनाइए। वन जाके फार्म हाउस के हेलो हो गया मेरा पहला स्टेप। प्याज, मिर्ची, टमाटर, ऑयल लाइक अमूल चीज, अमूल मक्खन, अमूल चिल्ली। क्या बात है, हाँ स्पेशल ऑमलेट। होली में गए हिलाएंगे तो अच्छा आएगा। हाँ, झाग बनता है ये, झाग बनाने हैं ना इसके, तो फिर क्रंची करना पड़ता है। क्रंची करना पड़ता है। पानी है 350 रुपये का। और दिन अंडा कितने पूछिए, बोले अंडा पूछ कितने? ये देखो भाई, रेडी है। शाही 4 ब्रेड है ना, 4 ब्रेड। क्या बात है। 80 रुपये। रेडी हमारा खान स्पेशल ऑमलेट। तो आपका एड्रेस क्या रहेगा दुकान का? एड्रेस दुकान का चांद चौक खजापुरी चौक, कटरा बनियान, शॉप नंबर 48। और टाइमिंग क्या रहती है? 5 से 12:30। डेली ओपन करते हो? 3 बजे तक। ठीक है जी। तो भाई ये देखो उनका मेन्यू रहा, यहाँ पे आइए और ट्राई करिए खान स्पेशल ऑमलेट। मैं करता हूँ ट्राई।